उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद। अगर आप अपने जानवर वीडियो के थ्रू सेल करना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर रब्ता करें, और अगर मज़ीद कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। भाई इधर होना, भाई इधर होना, भाई इधर होना। बाहर आ जाए सर, बाहर आ जाए। उधर बीच में लेके जाने हैं। नहीं जी, बकरा मंडी पाकिस्तान के लिए आप लोगों के लिए सिर्फ सुरमा वाला कैटल फार्म वालों ने अपने जो भाई सुरमा वाला कैटल फार्म वालों ने अपने जो दो भान वाले कैमल्स हैं माशाल्लाह वो खोले हैं। बस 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 इधर ही खड़ा करना है, जोड़ा करके खड़ा कर दो, बस इधर इधर, बस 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 बस। माशाल्लाह जी, ये है जी सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर दो कैमल्स, और दोनों जो हैं माशाल्लाह दो कोहान वाले कैमल्स हैं सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर, और बहुत माशाल्लाह खूबसूरत कैमल्स में से हैं। और कुछ कहता तो नहीं है, मैंने आम कैमल को कभी हाथ नहीं लगाया, आप लोगों के लिए मैंने यहाँ डबल दो कोहान वाले कैमल को हाथ भी लगाया है। और ये जी हम हैं सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर, आप लोगों को सबको पता है कराची में कोई ये नहीं है। ठीक है माशाल्लाह, ये कितना बड़ा इसका पैर है। और पीछे से भी आप लोगों को दिखाऊं कि माशाल्लाह देखें पूरा ये मेल है और दोनों बल्कि मेल हैं। अवाम यहाँ पे पूरी इकट्ठी हुई है दोनों कैमल्स को देखने के लिए। और भाई इधर होना, थोड़ा सा इधर आना, इधर आना भाई, भाई थोड़ा सा पीछे है ना। माशाल्लाह दोनों कैमल्स जो हैं वो बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। भाईजान भाई ये दोनों लाते पीछे से बेसिकली मार रहा है और वो वाला बांध दिया। ये देखिए जी माशाल्लाह पीछे किस कदर अवाम है इनके। और ये थे जी दोनों कैमल सुरमा वाले के। होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब योर फेवरेट चैनल बकरा मंडी पाकिस्तान। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी। और वन ऑफ द ओनली पर्सन हु मेड दिस पॉसिबल इज़ बिलाल भाई। बिलाल भाई बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह से जी 4 सिंगों वाला मेंढा आप लोगों को एक दफ़ा मैंने लाहौर की शाहपुर मंडी के अंदर भी दिखाया था। ये अगर किसी को याद हो या ना याद हो, मुझे याद है कि मैंने दिखाया था। और माशाल्लाह यहाँ पे बहुत सारे कोडू हैं, लेकिन जो पंच फेस चीज़ ये है वो और कोई भी नहीं है माशाल्लाह। ऐसे यहाँ पे मैं ऑलरेडी भी दिखा चुका हूँ। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। भाई इधर होना, पता है मुझे भी भाई। नहीं जी माशाल्लाह, आप लोगों को लाहौर शाहपुर कांजरा के अंदर मैंने आपको दिखाया था कि एक बछड़ा बाय बर्थ जिसकी 3 टांगें थीं, ये बाय बर्थ बकरा है जिसकी 3 टांगें हैं। और
बहुत माशाल्लाह अल्लाह ताला की कुदरत है। 3 टांगों के ऊपर ये ऐसे ही खड़ा हुआ है जैसे 4 टांगों के ऊपर खड़ा हुआ, पता नहीं लग रहा, लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत है, सुभान अल्लाह जी माशाल्लाह। वन मोर ब्यूटीफुल थिंग खुलने के लिए जा रही है सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर, तो देखते हैं क्या खोलते हैं ये अब हमारे लिए। नहीं जी माशाल्लाह सबसे छोटी गहनी खोल के लेकर आ रहे हैं, ये देखें जी, चेक करें माशाल्लाह। और ये सबसे छोटा 5 फेस गहना माशाल्लाह, चेक करें कि किस कदर खूबसूरत है माशाल्लाह। 5 फेस कहते हैं इसको, 5 फेस यानी कि जिस तरह पंच होता है उस तरह से लेके चलना भाई, भाई से आगे करना। आगे ले आओ, खुले में ले आओ। माशाल्लाह जी 5 फेस और गहनी यहाँ पे खड़ा करना माशाल्लाह जी। बच्चों की फेवरेट अट्रैक्शन है यहाँ पे, ये देखें जी बच्चे किस कदर जो है वो यहाँ पे 5 फेस और गहनी बछड़ी जो है उसको देख रहे हैं माशाल्लाह से। ये बहुत खूबसूरत है दोनों, सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर। और ये माशाल्लाह ये देखें जी बच्चे किस तरह जो हैं वो उसको प्यार कर रहे हैं। ये जी गहनी भी है और सेकेंडली ये 5 फेस है। और 5 फेस जो है वो बेसिकली यानी कि 5 इस चीज़ को कहते हैं, 5 फेस है। और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर अभी हम हैं और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। रिमेनिंग वीडियो के अंदर सिर्फ शॉर्ट्स में आपको चीज़ें दिखाते हैं। हाँ लेट्स गो, आपको और बाकी चीज़ें जो हैं वो शॉर्ट्स में दिखाते हैं। ओनली ऑन सुरमा कैटल फार्म को खड़ा करवा दें फिर सारे ये हम है जी सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर। और माशाल्लाह यहाँ पे इनके पास बछड़ियाँ बछड़े हर एक चीज़ है माशाल्लाह। ये मेरा ख्याल है कि मैक्सिमम 3 फुट तक ऊंचाई इसकी होगी। और माशाल्लाह इसकी भराई चेक करें किस कदर माशाल्लाह खूबसूरत है, भरी भी है। मारता मुरता तो कहीं नहीं जानवर, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। ये बछड़ी भी देखें, ये वाली बछड़ी भी यहाँ पे, ये भी उसी हाइट विड्थ की है माशाल्लाह। बहुत छोटी छोटी सी हैं। मैं आप लोगों को अभी यूनिक चीज़ें आगे चल के और भी दिखाता हूँ माशाल्लाह। सुरमा वाला कैटल फार्म ऑलवेज़ यूनिक है, जिस तरह आप लोगों को पता ही है माशाल्लाह। ये कलर चेक करें, ब्यूटीफुल कलर है। हाँ ये क्या नस्ल है सर? ये कोडू नस्ल है, छोटा है, ये अभी 6 दांत का है। अभी 6 दांत का है ये, अभी 6 दांत। और ये कोडू नस्ल है, बकरा है ये, इतना ही रहेगा, इतना ही रहेगा, इससे बड़ा नहीं होगा। क्या ऊंचाई होगी इसकी? 1.5 और 1.5 फुट के दरमियान, मुझे भी यही लग रहा है। तो 1.5 और 1.5 फुट के बिल्कुल दरमियान है। वाह जी वाह माशाल्लाह, बहुत सॉफ्ट है। और ये बच्ची है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है और बिल्कुल पतला सा फेस है इसका माशाल्लाह। कलर कम्बिनेशन की बात की जाए तो सुरमा वाला कैटल फार्म वालों के पास जो कलर्स हैं वो कलर्स मेरा नहीं ख्याल कहीं और पे होंगे, लेकिन अल्लाह ताला की शान है। और भी इसी तरह से चीज़ें आती रहेंगी। 5 फेस भी आप लोगों को जैसे कि दिखाया ही है। और ये बछड़ा है, कहना है। अभी बछड़े पीछे जाके दिखाता हूँ आप लोगों को। और ये नुकरी को क्रॉस है या वैसे ही मतलब कहते हैं आप लोग यहाँ पे या नहीं? हाँ वैसे ये पाकिस्तानी क्लास है, दूसरा ये कि अभी खीरे हैं, ये खीरे हैं, ये बच्चे हैं। ठीक है, ये संभालने के लिए आपके पैसे सिर्फ बच्चों के शौक के लिए लेकर आए हैं? एडवर्टाइजमेंट के लिए। ओके। ये माशाल्लाह ये दांतों में है। कितने मतलब के कुर्बानी के लिए? कुर्बानी के लायक है माशाल्लाह। तो ये क्या नस्ल उसकी थोड़ी सी बताएंगे? कोई चौलिस्तान में मिक्स है, कहने में थोड़ा चौलिस्तान है, कहने में चौलिस्तानी मिक्स है। और माशाल्लाह मुझे बहुत खूबसूरत लगा ये वाला ही माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। और माय फेवरेट कम्बिनेशन ऑफ कलर्स माशाल्लाह। ये जी सुरमा वाला कैटल फार्म के ऊपर आप लोगों को दिखाने के लिए सिर्फ बिलाल भाई की वजह से हम यहाँ पे आए हैं।
बिलाल भाई ने बहुत मेहनत की है, बहुत ज़्यादा कोशिश की है, हर किसी से जाके बात कर रहे हैं। और हर फार्म वाले, अल्लाह का शुक्र है कि जब चैनल को देखते हैं, आप लोगों को देखते हैं कि आप लोग कितने ज़्यादा, अल्लाह का शुक्र है कि 3 लाख सब्सक्राइबर्स, 3.5 लाख सब्सक्राइबर्स और माशाल्लाह मिलियंस ऑफ व्यूज़ हैं। 54 मिलियन व्यूज़ इस वक्त, 55 मिलियन व्यूज़ कंकरेंट व्यूज़ हैं मेरे। और माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि 55 मिलियन लोगों से ज़्यादा देख चुके हैं, अल्लाह का शुक्र है। चलें आगे चलते हैं और आगे आप लोगों को एक एक करके शुरू करते हैं। डॉन से शुरू करते हैं और डॉन दिखाते हैं। उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान महाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर। विजिट करें facebook.com/surmawala.official। माशाल्लाह जी, सुरमा वाला केटल फार्म के ऊपर ये वाला जो बुल है, माशाल्लाह आप चेक करें कि किस कदर खूबसूरत है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हाइट चेक करें इसकी, बल्कि अगर एंड में मैं पकड़ सका तो मैं भी आप लोगों को पकड़ के दिखाऊंगा भाईजान। facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। हमारा एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर। facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान हमारा एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 117-762 पर। facebook.com/surmawala.official। इतना सस्ता माशाल्लाह जी, आप लोगों को हर बछड़े के दुम पे हाथ रख के दिखाया है माशाल्लाह। ये बिलाल भाई आप पकड़ना, ये देखें, ये देखा माशाल्लाह कितना बड़ा बछड़ा है। अम्माद भाई देखा, हाँ आ रहा है, ये आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह। और अम्माद भाई की खुशी देखें आप। थोड़ा नीचे करके, थोड़ी सी जगह दे देना यार भाई। facebook.com/surmawala.official। बड़े बड़े मोबाइल तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान महाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। मज़ीद आप देख तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर। विजिट करें चलो facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया माशाल्लाह एक साथ पर हासिल करें बोल दो क्योंकि सुरमा वाला नहीं जी। इस मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें। और माशाल्लाह जी ये ऐसे ही डॉन नहीं है। अगर मैं आपको सिर्फ इसकी अगर डिमांड बताऊं तो 2 करोड़ रुपए इसकी डिमांड है, जो कि सुरमा वाला केटल फार्म के ऊपर इसकी डिमांड की जा रही है फॉर सेल के लिए। और ये डॉन है माशाल्लाह जी, बहुत खूबसूरत ब्राउन बुल। बहुत सारे कराची वाले कह रहे होते हैं कि जी ब्राउन ना दिखाएं, ब्राउन ना दिखाएं। यहाँ पे ब्राउन किस कदर है आप लोगों को अभी शॉर्ट्स में भी दिखाऊंगा, लेकिन ये वाला एक खोल के लेकर आए थे। माशाल्लाह इसकी नाव देखें, नीचे ज़मीन तक लग रही है और बहुत खूबसूरत बुल है जो, और बिल्कुल सुपर है। बोलना बोलना। और माशाल्लाह हैवी इस कदर है, इसकी भी डिमांड तकरीबन उतनी ही है 2 करोड़। और माशाल्लाह मैंने आज पहली दफ़ा किसी की दुम इतनी एंड तक पकड़ी है क्योंकि ये साफ़ है। सबसे बड़ी बात यह है कि फार्म के ऊपर जब जानवर पलता है तो साफ़ सुथरा पलता है और हर एक चीज़ की इसकी ध्यान रखा जाता है। ये नहीं होता कि ध्यान न रखा जाए। जानवर पालना कोई आसान काम नहीं है। और भाइयों जितने भी लोग आप लोगों को कह रहे हैं
कि फार्मिंग करें, ये करें, वो करें। पहले भाई सोच लें, फार्मिंग कोई आसान काम नहीं है। बहुत शुक्रिया भाई। और वैसे मैं आपको बता दूँ 2 करोड़ इसकी डिमांड है। और ठीक है भाई। कहाँ से खोले हो? कहाँ से खोला ये? आगे से ले आओ। surmavala.pk आप वेबसाइट पे विज़िट भी कर सकते हैं। वहाँ पे भी ये सारे पोस्ट लगे हुए होंगे यकीनन। और सारे एड्रेसेस जो हैं वो सुरमावाला के यहाँ पे हैं। कोई पेड प्रमोशन नहीं है जी। पहले बता दूँ, जो वो डिमांड बता रहे हैं, जो वो चीज़ें बता रहे हैं, मैं वही आप लोगों को सारा कुछ बता रहा हूँ। कोई ये नहीं है कि जी यहाँ पे मैं आया हूँ और हर एक फार्म की करूँगा। इंशाल्लाह कोशिश मेरी यही होगी, आप लोगों को दिखाऊंगा अपने एंगल से, क्योंकि बिलाल भाई का ये पर्सपेक्टिव था बुलाने का, ये वजह थी कि वो कहते थे अपने एंगल से आप चीज़ को दिखाएं। ले जी, अब क्या चीज़ खुलने लगी है और अब आप लोगों को दिखाते हैं। उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें, क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। भाई पीछे से हट जाओ। माशाल्लाह जी, सुहान चेक करें और सबसे बढ़ के आप इसका वेट चेक करें, इसकी हाइट चेक करें। पांडा कलर के अंदर है ये, माशाल्लाह बहुत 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 खूबसूरत बोला है। अभी इसके साथ कोशिश करूँगा मैं अभी खड़े होने की, लेट्स सी कि क्या होता है। बट ऐसा बोल अभी तक नहीं देखा माशाल्लाह। अगर कुछ कहेगा तो नहीं? ओके, इसकी मैं दुम पे हाथ नहीं लगाऊंगा, लेकिन आप लोगों को यहाँ से सिर्फ बुहान की बिट्स दिखाना चाहूँगा। माशाल्लाह आप बुहान की बिट्स देखें और यहाँ से इसकी फुट की बिट्स देखें। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, हैवी है। और सबसे बढ़ के जो आप लोगों को शायद पता होगा या नहीं पता होगा, बहुत डिमांडिंग कलर है ये पांडा जो होता है, बहुत ज़्यादा डिमांड में होता है सुरमावाला कैटल फार्म के ऊपर। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। ठीक हो गया। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें, क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। मजीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर विजिट करें facebook.com/surmavala। टाइगर है जी इसका नाम, वेबसाइट surmavala.pk। अब उधार टाइगर माशाल्लाह जिसको खुला है तो एक दफ़ा चीखें निकलवानी थी इसने लोगों की यहाँ पर। और इसकी डिमांड आपको बता दूँ जी 2 करोड़ रुपए इसकी डिमांड कर रहे हैं यहाँ पे सुरमावाला कैटल फार्म वाले। और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जानवर है, कर सकते हैं जी, उनकी चीज़ है, उनकी डिमांड है, उनकी मर्ज़ी है। कोई क्या कह सकता है, लेकिन यह है कि जो भी उनकी डिमांड है वो उनकी मर्ज़ी है। बस इधर चलें आगे आपको दिखाते हैं और जानवर। इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। नहीं जी, ये है जी बुलबुल बहाना एक साथ पर हासिल करें, क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। मजीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर विजिट करें facebook.com/surmavala.official और वेबसाइट surmavala.pk.official और वेबसाइट surmavala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें, क्योंकि सुरमावाला /surmavala.official और वेबसाइट surmavala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया
762 पर विजिट करें facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बनाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर विजिट करें facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान थोड़ा सा आगे करिए। हासिल करें क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178। बस ठीक हो गया। facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट भाई थोड़ा सा आगे हो। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। माशाल्लाह जी, ये है रुस्तमे क्योंकि सुरमावाला सुरमा और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बुल है। वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल बुल। मुझे तो बहुत खूबसूरत लगा। यानी मुझे थोड़ा अच्छा लगता है जो कलरफुल होता है जानवर, वो अच्छा लगता है निस्बतन के क्या नाम है सिंपल कलर्स सिंपल कलर्स नहीं मुझे अच्छे लगते। थोड़ा ज़रा पैच पूछ ये वो होना चाहिए जैसे आप लोगों को भी पसंद। ले जी, बॉयज़ जो हैं यहाँ पे सेल्फियाँ ले रहे हैं, लड़कियाँ भी ले रही हैं, बच्चियाँ भी ले रही हैं। और माशाल्लाह यहाँ पे ये जोड़ी जो है वो जस्ट फॉर 12 लाख की है, 12 लाख रुपए की डील ऑफ द डे है। और आप लोग ये जोड़ी 12 लाख रुपए की लेकर जा सकते हैं। आप लोगों को एक दफ़ा साइड से भी दिखा देते हैं और पीछे से भी दिखा देते हैं। 12 लाख रुपए यानी कि 6 लाख रुपए पर बुल। और माशाल्लाह हैवी है, ये नहीं है कि हल्के हैं, बहुत हैवी है माशाल्लाह। आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर विजिट करें facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। ये है जी मोटू, और मोटू जो है बाकी बहुत मोटू है। और इधर साइड से आप लोगों को दिखाते हैं जी। मैं हर एक बुल खुलवा सकता हूँ यहाँ पे, वो खोलने के लिए तैयार भी हैं, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा खचाखच भरा हुआ है माशाल्लाह, ऑलरेडी काफ़ी भरा हुआ है। तो मैं इसलिए चाह नहीं रहा कि कोई क्योंकि कैमल्स का शॉट आप लोग देख चुके होंगे कि कैमल्स ने किस तरह से बिहेव किया था, तो इसलिए मैं नहीं चाहता कि यहाँ पे कोई मसला मसाइल पेश आए। तो इसलिए हम सारे बुल्स नहीं खुलवा रहे, बस जितने आप लोगों को खुलवा के दिखा दिए हैं वो बेहतर है कि कोई मतलब मैं ये नहीं चाहता कि कुछ मसला मसाइल यहाँ पे पेश आए। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, मोटू है पूरा जी, बहुत ज़्यादा मोटा है ये। आज तक वैसे इतना मोटापा मैंने देखा नहीं है। और बहुत सारे लोग मुझे कह रहे होते हैं कि जी कराची आए हैं आपको पता लगे, कराची आए हैं आपको पता लगे। तो वाकई कराची आके पता लगा एक दफ़ा कि कितना ज़्यादा जो है वो जानवर भरे हुए होते हैं और किस कदर यहाँ पे पलाई जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी की जाती है यहाँ पे माशाल्लाह। नहीं जी, सुरमावाला का गुली बॉय जो है वो बैठा हुआ है अभी, तो अभी इसको खड़ा करवाते हैं। हासिल करें क्योंकि सुरमावाला ये देखिए जी माशाल्लाह गुली बॉय जो है वो खड़ा होने लगा है। और 762 पर माशाल्लाह facebook.com/surmawala.official बहुत खूबसूरत जानवर है जी सुरमावाला कैटल फार्म वालों का। उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमावाला सस्ता है। मज़ीद तफसीलात के लिए कॉल करें 111-178-762 पर विजिट करें facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें
क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। मजीद तफसीलात के लिए कॉल करें 1111787662 पर। विजिट करें facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। गुली बॉय है अब जी ये। उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद आप लोगों को पर। सिर्फ ये दिखाऊं कि अशिया इसका आसान मसाला बहाना आपको एक साथ मान पर चेक हासिल करें, करें मान की वेट क्योंकि चेक करें सुरमा वाला और सस्ता है। फेसबुक की वेट मजीद चेक करें। तफसीलात के लिए कॉल करें ये जो वेट्स हैं ये आम बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। ये वो वेट्स हैं, ये वो चढ़ाइयाँ हैं जो आम बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। ये आम बंदे की अफोर्ड से बाहर है। तो क्यों माशाल्लाह से झालर चेक करें जी तमाम इसकी। अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें बहुत खूबसूरत, क्योंकि सुरमा माशाल्लाह। वाला सस्ता है। आई होप के आप सब लोग नीचे कमेंट्स में माशाल्लाह लाजमी लिखेंगे। नेक्स्ट है जी पांडा, और पांडा जो है वो थोड़ा ज़रा एग्रेसिव हुआ है अभी, थोड़ा ज़रा पांडा भी मार रहा है। ओ, भाई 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 बेटे ध्यान से, तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि माशाल्लाह जी बहुत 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 खूबसूरत है। के लिए कॉल और करें 111178 ना करो ना उसे तंग, वो तंग हो रहा है, ना करो। facebook.com/surmawala.official। नहीं जी, यहाँ से साइड से भी आपको दिखाते हैं। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ पर हासिल करें क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। मजीद तफसीलात के लिए कॉल करें 1111787662 पर। विजिट करें facebook.com/surmawala.official और वेबसाइट surmawala.pk। अब उधार मिले इतना सस्ता तो क्यों खरीदे नकद पर। तमाम अशिया आसान बहाना एक साथ। ले जी ये है भोला, और भोला लेट्स सी के भोला है, बाकी भोला है कि नहीं है, भोला बाकी भोला है कि नहीं है। ये बोला है भाई। अच्छा अच्छा, सेंटर में नहीं आ रहा भोला। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत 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 खूबसूरत है वाकई भोला। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, मुझे पैचेस अच्छे लगते हैं, बड़े बड़े पैचेस, छोटे छोटे पैचेस नहीं अच्छे लगते, बड़े बड़े पैचेस अच्छे लगते हैं। और बड़े बड़े पैचेस के अंदर जो खूबसूरती होती है वो छोटे छोटी सी डॉट डॉट में नहीं होती। ये भाईजान क्या मैं इधर तक तो नहीं आ सकता, इधर तक तो नहीं आ सकता, ये वाला इधर तक करते नहीं आ सकता, आ सकता है? मैं फिर इधर से निकल ही जाता हूँ। नहीं जी भोले को हमने आपको चारों साइडों से दिखा दिया। माशाल्लाह भोला जो है बाकी भोला है, और ये भाई भी जो है ना हमारा बिल्कुल भोले की तरह का भोला है। माशाल्लाह आप लोगों ने फुल वीडियो देखी, लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हवा चल रही है, फैमिलीज़ आई हुई हैं, मैं इसलिए कैमरा नीचे नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश है, बहुत ज़्यादा रश है और बहुत सारे लोग आए हुए हैं। यहाँ पे पाकिस्तान की सबसे बड़ी मंडी भी है, आप लोगों की वजह से आया हूँ। होप कि आप लोग सब्सक्राइब भी करेंगे और बेल नोटिफिकेशन दबाएंगे ताकि आप लोगों को आने वाली 2019 की सारी वीडियोस बकर मंडी पाकिस्तान पर मिल सकें।